Hello everyone, this is Dipen Dilwa, Assistant Professor in Civil Engineering Department at Dr. Subhash Technical Campus, Chulana. Welcome to all my YouTube channel Technical Talk. I hope you and your family members are safe and healthy. Today, in this video session, we will discuss about the subject of building and town planning, which is subject code is 3130609. In this subject, we will continue with unit number 2, Building Bylaws. And we was discussed in the previous lecture, introduction of building bylaws, needs of National Building Code, overview of National Building Code 2016, NBC Code 2005, and different types of embedment of the code. Next, content of National Building Code of India. We was discussed in the previous lecture of content of NBC 2016 volume 1 and volume 2. In volume 1, consider 0 to part 6. In the part 6 of the subsection of the 1 to 8. And next volume 2, in discuss the part number 7 to part number 12. And in this part, consider the different types of this section, like a lighting and natural ventilation, electric and allied installation, air conditioning facility, heating facility, mechanical ventilation, acoustic sound insulation and noise control, installation of a lift, escalators, moving walks, lift, escalators and moving walks, information and communication enable installation. So many different things are available in the volume 2 of a part 7 to 12. And difference also discuss about the topic of a difference between the National Building Code and Local Building Bylaws. What are the difference in the both of the topic? Difference between the National Building Code and Local Building Bylaws. In the Local Building Codes are considering the Gram Panchayat, Nagarpalikas and Municipal Corporation etc. So many things are discussing previous lecture, and today our discuss in continue with the topic of the component of building bylaws. ठीक है, अभी हमको discuss जो करना है, अभी हमारा वो next topic है, component of building bylaws. तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि different यहाँ पे component दिए गए हैं. ठीक है, तो अभी इसमें क्या है कि भाई जो भी हमारा component है वो यहाँ पे आप देख पाओगे कि भाई एक तो हमारा परमिसिबल साइज ऑफ प्लॉट हो गया, फिर बिल्डिंग बिल्टअप एरिया है, मार्जिनल स्पेस है, यानी कि पूरा जो भी हमारा प्लान है वो प्लान मान लो कि कुछ इस तरह से हमारा कोई प्लान है. ठीक है, तो अभी यहाँ से रोड कोई जा रहा है, ठीक है, अभी यहाँ से रोड कोई जा रहा है, तो रोड की आगे की मार्जिनल स्पेस क्या है, पीछे का जो भी है वो क्या रहता है, तो ये सारा मार्जिनल हमको डिस्कस करना है. फिर कंपाउंड ऑफ वॉल एंड एक्सेस पॉइंट, ठीक है, फिर उसके बाद है रूम एरिया, प्लिंथ प्रोटेक्शन, हाइट ऑफ फ्लोर, प्रोजेक्शंस, सेलर ऑफ लॉफ्ट, सर्कुलेशन यानी कि वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन, लिफ्ट एंड स्टेयर, वेंटिलेशन, बिल्डिंग सर्विसेज लाइक ए बिल्डिंग सर्विसेज इन दी कम्युनिकेशन लाइन, गैस सप्लाई लाइन, इलेक्ट्रिक लाइन. ठीक है, तो ये जो भी सारी बिल्डिंग सर्विसेज है वो भी यहाँ पे हमको डिस्कस करनी है. फिर उसके बाद स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट, ठीक है, उसका स्ट्रक्चरल जो भी एस्पेक्ट है वो क्या रहेगा वो भी हमको डिस्कस करना रहेगा. फिर उसके बाद आता है डेफिनेशन एज पर द बिल्डिंग बाय लॉज. यहाँ पे फ्रेंड्स ये डेफिनेशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमको पता नहीं रहता कि जो ये टेक्निकल फील्ड है उसमें उसके अलग अलग टर्मिनोलॉजिकल नेम है. ठीक है, उसकी अलग अलग टर्मिनोलॉजी है, इसके हम समझ सकते हैं वो वर्ड्स को, लेकिन उसकी प्रॉपर हमको टर्मिनोलॉजी पता नहीं रहती है कि भाई ये जो चीज़ है वो क्या बता दी हमको, वो टेक्निकल उसका फंडा क्या है. तो अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं. सपोज मान लो एक्सेस, तो आपको भी पता होगा कि ये क्लियर अप्रोच टू ए प्लॉट और बिल्डिंग्स. ठीक है, यहाँ पे कोई भी एक प्लॉट या तो फिर कोई बिल्डिंग का एक यूनिट है जहाँ पे वो जगह है पूर्व, उसको हम बोलते हैं एक्सेस. फिर उसके बाद आता है एयर कंडीशनिंग, तो वो भी पता है प्रोसेस ऑफ ट्रीटिंग द एयर टू कंट्रोल द टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, क्लीननेस ऑफ कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट. ठीक है, यहाँ एनवायरनमेंट और एयर सर्कुलेशन और एयर कंट्रोल की यहाँ पे बात आ रही है. फिर यहाँ पे आती है एमिनिटीज, एमिनिटीज में क्या है, तो वाटर सप्लाई, ड्रेनेज, सीवरेज, इलेक्ट्रिक सप्लाई, स्ट्रीट पार्क, ओपन स्पेस, रोड, प्ले ग्राउंड, रिक्रिएशनल ग्राउंड, कम्युनिकेशन, यूटिलिटीज एक्सेट्रा. तो ये जो सारी है वो
हमको डेली रूटीन में कहीं ना कहीं हमको यूज होती है, ठीक है। अभी हम इसका डेली रूटीन में हम यूज करते हैं, तो इसको हम बोलते हैं एमिनिटीज। फिर यहाँ पे आ रही है बालकनीज, तो बालकनी में क्या है, हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन, कैंटिलीवर और अदरवाइज इंक्लूडिंग ए पैरापेट, हैंड रेल एंड बालुस्टर टू सर्व एज अ पैसेज और सीट आउट प्लेस, ठीक है। अभी यहाँ पे जो भी हमारा जो बिल्डिंग का यूनिट है उसके अलावा कोई एक्स्ट्रा प्रोजेक्शन है या तो कोई कैंटिलीवर पोर्शन है, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं बालकनी। तो वो बालकनी है वो हैंडल से या तो फिर बालूस्ट्रेट से वो कनेक्टिंग रहेगी कि भाई एक प्रकार का वो सेफ्टी प्रिकॉशंस वहाँ पे रहता है, ठीक है। फिर उसके बाद आता है बेसमेंट एंड सेलार्स। तो यहाँ पे क्या है, बेसमेंट और सेलार में तो लोवेस्ट स्टोरी ऑफ बिल्डिंग हैविंग मिनिमम हाफ ऑफ क्लियर फ्लोर हाइट बिलो ग्राउंड लेवल एंड मैक्सिमम 2.5 मीटर यूज फॉर पार्किंग ओनली। द लोअर स्टोरी ऑफ ए बिल्डिंग बिलो और पार्टली बिलो द ग्राउंड लेवल विथ वन और मोर देन वन लेवल्स, ठीक है। यहाँ पे क्या फ्रेंड्स दिया गया है कि भाई लोअर स्टोरी ऑफ बिल्डिंग हैविंग मिनिमम हाफ ऑफ क्लियर फ्लोर हाइट, जो कि जो हमारा हाफ ऑफ क्लियर हाइट है उससे कुछ ज्यादा रहेगा, ठीक है, उसका जो हाइट का क्राइटेरिया है। ग्राउंड लेवल एंड मैक्सिमम 2.5 मीटर यूज फॉर पार्किंग ओनली, यहाँ पे उसका पर्पज क्या है कि हम पार्किंग के लिए उसको यूज करते हैं, और उसका मैक्सिमम हाइट ऑफ क्राइटेरिया क्या है, तो कि 2.5 मीटर। द लोअर स्टोरी ऑफ बिल्डिंग बिलो और पार्टली बिलो द ग्राउंड लेवल, ठीक है, या तो फिर उससे बिलो है या तो क्या है कि भाई उससे ज्यादा रहेगा थोड़ा, विथ वन और मोर देन वन लेवल्स, ठीक है, अभी एक लेवल या तो फिर एक से ज्यादा लेवल में। तो ये वो चीज है। अभी यहाँ पे फिगर में हम देखते हैं कि भाई क्या है बेसमेंट और सेलर। तो यहाँ पे एक फिगर आप देख पाओगे, जो ये हमारा है वो बेसमेंट का एरिया है, फिर यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर आ गया, उसके बाद सेकंड फ्लोर आ गया। तो देखो यहाँ पे भी हम देखते हैं कि यहाँ पे एक फॉर्मूला दिया गया है कि ए ग्रेटर देन वन ऑफ एच। तो एच क्या है, तो एच ये डिस्टेंस है पूरा, बेसमेंट की जो टोटल हाइट है वो डिस्टेंस दिया गया है एज एच, ठीक है। और जो रोड है, रोड से लेके यानी कि ग्राउंड लेवल से लेके जो भी वहां पे बॉटम पोर्शन है बेसमेंट का, ठीक है, अभी ग्राउंड लेवल बेसमेंट का है, वहां तक की जो हाइट है उसकी ए है। तो बट ओबियस है, आप फिगर में भी यहाँ पे देख पाओगे कि एच है, ठीक है, अभी एच है, तो एच का हाफ लेते हैं तो यहाँ से कुछ पसार होता है, ठीक है। अभी एच देखो, एच की कुछ हाइट यहाँ से पास आउट हो रही है, ठीक है, तो अभी ए का जो डिस्टेंस है वो उससे ज्यादा है, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया गया है, हाफ ऑफ एच यानी कि एच का आधा, ठीक है, उससे ग्रेटर देन है ए की वैल्यू। तो बट ओबियस यहाँ फिगर में भी आप देख पाओगे, ठीक है, कि भाई ए की जो वैल्यू है वो उससे ज्यादा है। तो वही है बेसमेंट और सेलर में क्या रहेगा कि वो एक तो पार्किंग पर्पस के लिए यूज हो रही है वो स्पेस, ठीक है, और उसका जो हाइट का क्राइटेरिया रहेगा कुछ इस हिसाब से रहेगा, ठीक है। फिर अभी हमको देखना है बिल्डिंग हाइट। तो वर्टिकल डिस्टेंस मेजर इन द केस ऑफ फ्लैट रूफ फ्रॉम एवरेज लेवल ऑफ द फ्रंट रोड एंड कंटिन्यूअस टू हाइट पॉइंट ऑफ द बिल्डिंग्स, ठीक है। अभी आपको भी पता है कि भाई बिल्डिंग हाइट किसको बोलते हैं, इन केस ऑफ फ्लैट रूफ फ्रॉम द एवरेज लेवल ऑफ द फ्रंट रोड, ठीक है, और कंटिन्यूस हाइट पॉइंट ऑफ द बिल्डिंग, यहाँ पे कंटिन्यूस हो रही है, ठीक है। अभी कोई रोड की जो भी ग्राउंड लेवल है उसको हम रेफरेंस ले लेते हैं, और रेफरेंस से जो भी बिल्डिंग का टोटल एवरेज हाइट है यानी कि वो क्या है कि बिल्डिंग है, तो बिल्डिंग में एक से ज्यादा G+2 होगा, G+3 होगा, G+5 होगा, ठीक है, उसकी एवरेज जो भी हाइट है वो बोलते हैं, एवरेज हाइट को हम क्या करते हैं क्यूमुलेटिव करके वो उसको बोलते हैं कि भाई टोटल हाइट कितनी है। तो ये हो गई बिल्डिंग की हाइट की बात। अभी हम आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे आ रहा है बिल्डिंग लाइन, ठीक है। यहाँ पे फिगर में आप अच्छी तरह देख पाओगे कि भाई बिल्डिंग लाइन जो भी यहाँ पे डॉटेड लाइन दिया गया है वो बिल्डिंग एक लाइन है, वो क्या करता है, वो स्ट्रीट रेस्ट्रिक्टेड क्राइटेरिया यहाँ पे कंसिडर हो रहा है, ठीक है। वो क्या है कि लाइन अप टू द विच इज द प्लिंथ ऑफ बिल्डिंग्स एडजॉइनिंग ए स्ट्रीट इज रेस्ट्रिक्टेड, ठीक है। यहाँ पे जो भी हमारी स्ट्रीट है वहाँ पे वो एडजॉइन करता है और रेस्ट्रिक्टेड क्राइटेरिया में कंसिडर करता है। द लाइन अप टू विच इज द प्लिंथ और बिल्डिंग एडजॉइनिंग ए स्ट्रीट और एन एक्सटेंशन ऑफ स्ट्रीट और ऑन फ्यूचर स्ट्रीट में लॉफुली एक्सटेंडेड एंड इंक्लूड द लाइन प्रिस्क्राइब इफ एनी स्कीम एंड और डेवलपमेंट प्लान द बिल्डिंग लाइन में चेंज फ्रॉम टाइम टू टाइम एज डिसाइडेड बाय द अथॉरिटी, ठीक है। यहाँ पे बिल्डिंग लाइन का पर्पस क्या है, एक तो स्ट्रीट से एडजॉइनिंग करती है, अगर मान लो कि फ्यूचर में कोई एक्सटेंशन हुआ, ठीक है, कोई भी एक्सटेंशन हुआ तो जो भी वो एक्सटेंशन हो एज पर अथॉरिटी जो भी डिसाइड करती है उसके हिसाब से यहाँ पे कुछ डेवलपमेंट होना चाहिए, ठीक है। अभी वो ऐसा नहीं है कि भाई ये जो
गवर्नमेंट का एरिया है या तो फिर रोड का कोई मार्जिनल स्पेस है तो वो भी हम बिल्डिंग यूनिट में कवर कर लेते हैं, ऐसा नहीं होता। ठीक है, यहाँ से अलग से कोई बिल्डिंग लाइन प्रोवाइड करते हैं। और यहाँ पे देखो, ये हमारी हो गई अलग से लाइन कि जहाँ से वो रोड की राइट ऑफ वे, ठीक है, ROW जहाँ पे दिया गया है, क्या दिया गया है, ROW यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे ये सेंटर लाइन है, ठीक है, यहाँ पे एक सेंटर लाइन रहेगी। और इसके अलावा भी यहाँ पे एक रहेगा, वो रहेगा एजो पेवमेंट, यहाँ पे और एक लाइन रहेगी। ठीक है, ये दोनों साइड एक और एक लाइन रहेगी। तो ये जो लाइन है उसको हम बोलेंगे EOP, यानी कि एजो पेवमेंट, EOP यानी कि एजो पेवमेंट रहेगी। ये हमारी लास्ट वाली जो लाइन है वो हो गई हमारी ROW हो गई। ठीक है, और उसके बाद ये हमारी लाइन है बिल्डिंग लाइन है। ठीक है, तो टोटल ये जो भी लाइन है वो इस हिसाब से रहेगी, यानी कि कोई फ्यूचर में एक्सटेंशन हो रहा है तो वो एज पर गवर्नमेंट रूल्स होगा। फिर उसके बाद हमारा डेफिनेशन एज पर बिल्डिंग बाई लॉज में आगे बढ़ते हैं तो आता है बिल्डिंग टू लाइन, सॉरी बिल्ड टू लाइन। ठीक है, बिल्ड टू लाइन में क्या है, अभी देखो यहाँ पे एक अच्छी तरह से एक फिगर में दिया गया है कि बिल्ड टू लाइन यहाँ पे दिखाया गया है कुछ इस हिसाब से। तो क्या है कि जो भी हमारी मार्जिनल स्पेस है उसके अंदर भी एक अलग से बाउंड्री रहेगी। ठीक है, जो अलग से बाउंड्री है एक अलग से बाउंड्री रहेगी कि जो हमारा पूरा बिल्टअप एरिया है उसको हम कवर करेंगे। ठीक है, पूरा जो बिल्टअप एरिया है उसको कवर करेगी। देखो यहाँ पे ये लाइनिंग वाला पोर्शन दिया गया है। ठीक है, ये हमारा बिल्टअप एरिया हो गया। तो बिल्टअप एरिया को जो भी लाइन कवर करती है वो बिल्ड टू लाइन हो गई हमारी। इट इज द लाइन विच इज द एक्सटीरियर वॉल ऑफ बिल्डिंग्स इन ए डेवलपमेंट एंड रिक्वायर्ड टू कंसाइन। ठीक है, यहाँ पे क्या है कि जो भी डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, अभी एक्सटीरियर जो भी वॉल है उसकी बात कर रही है। सम परसेंट ऑफ द रोड साइड फ्रेश एरिया ऑफ द ग्राउंड और मोर फ्लोर इन बिल्डिंग विथ मोर देन वन फ्लोर में एक्सटेंडेड टू द रोड साइड प्रॉपर्टी लाइन सो दैट द बिल्डिंग विजुअली रेनफोर्स द बिल्डिंग फेस लाइन ऑफ द स्ट्रीट। ठीक है, अगर मान लो देखो एक एक बात यहाँ पे फिक्स है कि भाई जो भी यहाँ पे रोड पास हो रहा है, ठीक है, यहाँ से देखो आप रोड पास हो रहा है, ठीक है, तो रोड की साइड मार्जिनल स्पेस ज़्यादा रखनी होगी हमको। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी यहाँ पे होगी और एंट्रेंस एग्जिट यहाँ पे फैसिलिटी दी जाएगी। अगर फ्यूचर में कोई एक्सटेंशन करना है तो अभी यहाँ से कर पाएंगे, तो वो सारे कंपोनेंट जो मेंटेन हो गए वो आगे से ही हो गए। ठीक है, बिल्डिंग के फ्रंट में से ही हो गए, तो यहाँ पे मार्जिनल स्पेस यानी कि सेटबैक डिस्टेंस यहाँ पे ज़्यादा रखना है बाकी के अलावा। ठीक है, बैक और रियर में यहाँ पे ज़्यादा रखना है। तो ये बिल्ड टू लाइन कुछ इस हिसाब से हम यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करते हैं। फिर इसके बाद आता है हमारा बिल्डिंग यूनिट। देखो यहाँ पे एक फिगर में एक यूनिट है, एक दिया गया है बिल्डिंग यूनिट, और बिल्डिंग यूनिट यहाँ पे इंडस्ट्रियल दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे देखो आप सबस्टेशन, वो इलेक्ट्रिक सबस्टेशन यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, चार सबस्टेशन है। तो क्या है बिल्डिंग यूनिट? इट इज ए लैंड और प्लॉट और पार्ट ऑफ लैंड और प्लॉट और कॉम्बिनेशन ऑफ मोर देन वन लैंड और प्लॉट एज अप्रूव बाई द कंपेटेंट ऑथोरिटी। ठीक है, यहाँ पे क्या है कि जो भी ऑथोरिटी हो गई हमारी, ठीक है, तो ऑथोरिटी के पास जो भी हम अप्रूवल लेते हैं बिल्डिंग का उसमें एक से ज़्यादा होगा यूनिट, तो पूरा एक ही यूनिट है बिल्डिंग का, पूरा एक यूनिट है। ठीक है, लेकिन उसमें क्या है कि अलग अलग सेक्शन यहाँ पे, अलग अलग यहाँ पे सेक्शन है, तो ये जो भी पूरा यूनिट हुआ वो क्या हुआ, एक बिल्डिंग यूनिट हुआ और उसमें अलग अलग सेक्शन है। तो जो भी अलग अलग सेक्शन मोर देन वन सेक्शन से ज़्यादा है तो उसको हम बोलते हैं बिल्डिंग यूनिट। यानी कि मान लो कि ये अभी फिगर में दिखाया गया है इंडस्ट्रियल, अगर मान लो कि कोई रेसिडेंशियल पोर्शन हुआ तो भी यहाँ पे हम टेनामेंट प्रोवाइड कर पाएंगे, क्योंकि तो ये यहाँ पे हमारा एक हो गया, फिर यहाँ पे हमारा दूसरा हो गया, फिर यहाँ पे तीसरा हो गया। तो ऐसे हम बता सकते हैं कि भाई 1 2 3 ऐसे हम दिखा सकते हैं। ठीक है, तो ये जो पूरा प्लानिंग है उसको हम बोलते हैं एक बिल्डिंग यूनिट। ऐसे बिल्डिंग यूनिट हम बोलते हैं कि वह प्रॉपर अलाइनमेंट में रहेगा, फिक्स रहेगा, कंपोनेंट ऑथोरिटी के पास हमने अप्रूवल लिया है उसका, तो ये जो पोर्शन पूरा रहेगा वो बिल्डिंग यूनिट हम बोल सकते हैं। देन उसके बाद आता है बिल्डिंग यूनिट एरिया। इट इज द एरिया ऑफ बिल्डिंग यूनिट और प्लॉट। ठीक है, यहाँ पे एक प्लान लिखा गया है और विथ मार्जिनल स्पेस। ठीक है, यहाँ पे देखो एक प्लान है, उसमें रूम 1 है और रूम 2 है, सिंपल प्लान है। और एक वरंडा का पोर्शन यहाँ के कैंटिलीवर पोर्शन यहाँ पे दिया गया है और फ्रंट में से यहाँ पे रोड पास हो रहा है, तो पूरे बाकी की जो 3 साइड है वहाँ पे वो क्या है, बैक और साइड में यहाँ पे मार्जिनल स्पेस दिखाया गया है। तो ये पूरा जो भी पोर्शन है यानी कि यहाँ पे देखो ये लाइनिंग से पूरा एरिया कवर हो रहा है, ऐसा नहीं है कि बिल्डिंग के अंदर से ही लाइन पास हो रही है, पूरे एरिया में पास हो रही है। यानी कि क्या हुआ कि जो भी हमारा प्लॉट है,
ठीक है, हमारा 100 स्क्वायर फीट या 200 स्क्वायर फीट जो भी प्लॉट एरिया है वो प्ले आउट एरिया को हम कंसिडर करते हैं एज ए बिल्डिंग यूनिट एरिया। ठीक है, अभी उसके बाद आ रहा है बिल्टअप एरिया। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे बिल्डिंग यूनिट एरिया बिल्टअप एरिया दोनों में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? तो कि जो हमारा बिल्डिंग यूनिट एरिया था, देखो उसमें पूरा प्लॉट एरिया कंसिडर हो रहा था, यानी कि प्लान को जो भी वो भी कंसिडर हो रहा था और जो भी मार्जिनल स्पेस था वो भी यहाँ पे कंसिडर हो रहा था बिल्डिंग यूनिट एरिया में। लेकिन बिल्टअप एरिया में क्या है, तो कि बिल्टअप जो एरिया है वो सिर्फ ओनली और ओनली हमारा प्लान रहेगा वो विथ एक्सटर्नल वॉल्स, वही एरिया हमारे लिए कंसिडर हो रहा है, उसको हम बोलते हैं बिल्टअप एरिया। देखो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये फ्लोरिंग हमको कंसिडर करना है। देखो यहाँ पे क्या है कि बिल्टअप एरिया इज इक्वल टू फ्लोर एरिया प्लस वॉल्स, यानी कि जो भी एक्सटर्नल वॉल यहाँ पे दी गई है वो वॉल सारी यहाँ पे कंसिडर हो रही है। ठीक है, वो सारी वॉल यहाँ पे कंसिडर हो रही, तो उसको भी हम बोलेंगे बिल्टअप एरिया में ही कंसिडर करना है। तो ये हो गया हमारा बिल्टअप एरिया। फिर उसके बाद हमारा आता है यूनिट बिल्टअप एरिया, यानी कि मान लो कि ये जो पूरा प्लान है वो कोई अपार्टमेंट है या तो फिर जी प्लस थ्री कोई बिल्डिंग्स है, तो उसको हम बोलते हैं कि भाई 101 इसको दे देते हैं, इसको दे देते हैं 102 बता देते हैं, इसको 103 ठीक है, और इसको 104 ठीक है। ये फर्स्ट फ्लोर का टोटल प्लान एरिया है। ठीक है, ये फर्स्ट फ्लोर है उसका टोटल बिल्डिंग यूनिट एरिया है। तो इसको कोई भी यहाँ पे डेफिनेशन हमको किसकी समझनी है कि यूनिट बिल्टअप एरिया। यहाँ पे देखो एक यूनिट बिल्टअप, यूनिट मीन्स क्या हुआ, क्योंकि जो पूरा प्लान है उसमें से हम मान लो कि अभी बात करें 104 की, ठीक है, या तो फिर हम बात करें 102 की, तो वो पर्टिकुलर कोई एक स्पेस के रिगार्डिंग है, एक प्लान के रिगार्डिंग बात कर रही है, तो उसको हम बोलते हैं यूनिट बिल्टअप एरिया। ठीक है, समझ में आया? उसमें वो वॉल्स भी आ जाती है और उसका फ्लोर प्लान भी आ जाता है। ठीक है, तो वो दोनों यहाँ के मिला के जो भी प्लान की बात हो रही है उसको हम बोलते हैं यूनिट बिल्टअप एरिया। फिर केबिन्स एंड नॉन रेसिडेंशियल एनक्लोजर कंस्ट्रक्टेड ऑफ नॉन लोड बियरिंग पार्टीशन, ठीक है, यहाँ पे लोड बियरिंग नहीं होगा, वो केबिन का पार्टीशन जो भी होगा वो नॉन लोड बियरिंग स्ट्रक्चर होगा, तो वो नॉन रेसिडेंशियल है। ठीक है, अभी उसका पर्पज़ देखो रेसिडेंशियल के लिए हम नहीं यूज़ करते, वो कोई इंडस्ट्री में यूज़ हो गया या तो फिर कोई स्टोरेज पर्पज़ के लिए हम यूज़ करते हैं, उसको हम बोलते हैं केबिन। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है कार्पेट एरिया। तो कार्पेट एरिया और बिल्टअप एरिया में भी डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है कि जब हम बात कर रहे थे बिल्टअप एरिया की, तब क्या हो रहा था कि ये जो वॉल है ये वॉल हमने कंसिडर कर रखी थी वहाँ पे, लेकिन यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे वॉल यहाँ पे कंसिडर नहीं हो रही है कार्पेट एरिया में, यानी कि हमारा जो भी फ्लोर एरिया है वही ओनली यहाँ पे कंसिडर हो रहा है। देखो ये रूम वन में भी फ्लोर एरिया, रूम टू का फ्लोर एरिया, ये पोर्शन रहेगा वरंडा का। ठीक है, तो ये रूम वन और रूम टू का जो भी एरिया है वो एज हम कार्पेट एरिया कंसिडर कर रहे हैं। तो कार्पेट एरिया की एक्चुअल फॉर्मूला क्या है कि भाई फ्लोर एरिया हो गया, उसके माइनस में क्या करना है, पैसेज एंड बालकनीज, इसको हम बोलते हैं कार्पेट एरिया। ठीक है, कि भाई पैसेज यानी कि कोई ओपन ओटीएस हो, ओपन टू स्काई हो पोर्शन, या तो फिर कोई कैंटिलीवर बालकनीज हो पोर्शन, तो वो हमको डिडक्ट करना है। द कवर्ड एरिया ऑफ द यूजेबल रूम्स ऑफ ए ड्वेलिंग यूनिट्स आर एनी फ्लोर एक्सक्लूडिंग द एरिया ऑफ द वॉल्स, ठीक है, यहाँ पे वो वॉल है वो एक्सक्लूडिंग करना है, यानी कि वो कंसिडर नहीं हो रहा है कार्पेट एरिया में। ठीक है, तो ये उसकी प्रॉपर डेफिनेशन है। फिर उसके बाद आता है हमारा छज्जा, तो बट ओबीएस यू नो प्रोजेक्शन पार्ट ऑफ द कैंटिलीवर पोर्शन ऑफ द छज्जा इज कॉल्ड अ स्लोपिंग और हॉरिजॉन्टल स्ट्रक्चरल ओवरहैंग प्रोवाइड ओवर द ओपनिंग्स ऑन एक्सटर्नल वॉल्स फॉर प्रोटेक्शन फ्रॉम द वेदर्स, उसका भी एक एप्लीकेशन है, यानी कि वो जो भी वेदर से प्रोटेक्शन कर रहा है हमको। ठीक है, और स्लोपिंग और हॉरिजॉन्टल पोर्शन रहेगा। फ्लोर एरिया इट मीन्स द नेट एनक्लोज एरिया ऑफ अ फ्लोर इन द बिल्डिंग इंक्लूडिंग सर्कुलेशन स्पेस लाइक लॉबी कॉरिडोर सर्विसेज एरिया एंड सेमी ओपन स्पेसेस सच एज वरंडा एंड बालकनीज, तो ये हमारा रहेगा फ्लोर एरिया, यानी कि जो भी हम हॉरिजॉन्टल मूवमेंट या तो फिर कम्युनिकेशन करते हैं, सर्कुलेशन करते हैं, ठीक है, अभी एक रूम में से दूसरे रूम में, दूसरे में से तीसरे में, ठीक है, तो जो भी हमारा सर्कुलेशन स्पेस है वो हम ऐसे फ्लोर एरिया कंसिडर कर रहे हैं। फिर उसके बाद आता है एफ ए आर, ठीक है, और एफ एस आई, एफ ए आर और एफ एस आई, तो एफ ए आर क्या है और एफ एस आई दोनों का मीनिंग एक ही है। द रेशियो ऑफ द टोटल बिल्टअप एरिया
of all floors inclusive all walls to the area of the land is known as floor space index. देखो यहाँ पे एक फॉर्मूला दिया गया किया कि भाई फ्लोर स्पेस इंडेक्स FSI यानी कि टोटल फ्लोर एरिया इंक्लूडिंग ऑफ ऑल फ्लोर्स डिवाइडेड बाय द प्लॉट एरिया. यहाँ पे ऑल फ्लोर्स इंक्लूडिंग ऑल वॉल्स इंक्लूडिंग यहाँ पे ऑल वॉल्स इंक्लूडिंग यहाँ पे एरिया ब्रैकेट में रहना लिखना पड़ेगा ठीक है. यहाँ का देखो इंक्लूसिव ऑल वॉल्स लिखा टोटल फ्लोर यानी कि जो पी पूरा बिल्टअप एरिया है हमारा ठीक है उसमें टोटल फ्लोर कितने हैं उसका टोटल एरिया कितना हुआ तो वो किसके हिसाब से लेना है विथ वॉल भी उसमें कंसिडर कर लेना है. इसलिए मैं बोल रहा हूँ ठीक है कि भाई जो भी हमारा कार्पेट एरिया रहेगा वो भी आएगा और हमारा वो वॉल भी आएगा ठीक है. और इसके डिवाइड क्या करना है तो कि हमारा प्लॉट एरिया यानी कि जो हमारा यूनिट बिल्डिंग यूनिट एरिया है उसके डिवाइड करना है ठीक है. तो हमारा मिलेगा FSI या तो फिर FAI. फिर हमारा आएगा डेफिनेशन एज पर बिल्डिंग बाय लॉज उसमें अलग अलग से क्या क्राइटेरिया है ठीक है. तो फॉलोइंग स्पेस आर नॉट इंक्लूडिंग इन द बिल्टअप एरिया कैलकुलेटेड फॉर FSI. ये कुछ नॉर्म्स है कि जो FSI में कंसिडर नहीं हो रहे तो वो क्या है उसका देखते हैं डिस्कशन कि पार्किंग एरिया विदाउट एनक्लोजर एंड पार्टीशन विद क्लियर हाइट ऑफ 2.4 मीटर एंड इन केस ऑफ स्लैब विद बीम्स हाइट शुड बी लेस देन 2.8 मीटर. देखो यहाँ पर क्लियर हाइट कितना 2.4 मीटर इन केस ऑफ है एंड इन केस ऑफ स्लैब विद बीम तो हाइट शुड बी लेस देन 2.8 मीटर रहेगा ठीक है. फिर उसके बाद आता है स्पेस ऑफ होलो प्लिंथ विद क्लियर हाइट लेस देन 2.8 मीटर एट ग्राउंड लेवल विदाउट एनी वॉल और पार्टीशन ठीक है. जो भी हम स्पेसिस या तो फिर होलो प्लिंथ हम कंसिडर करते हैं तो उसकी क्लियर हाइट 2.8 मीटर से कम होना चाहिए ठीक है एट ए ग्राउंड लेवल से लेके विदाउट एनी वॉल एंड पार्टीशन. वहाँ पे कोई भी वॉल या तो फिर पार्टीशन हम कंसिडर नहीं कर रहे वो डायरेक्टली मेजरमेंट ले रहे हैं तब जाके उसका डिस्टेंस यहाँ पे लेस देन 2.8 मीटर यहाँ पे दिखाया गया है. फिर उसके बाद आता है इंटीरियर ओपन स्पेस एंड डक्ट सब्जेक्टेड टू मैक्सिमम 4% ऑफ द टोटल बिल्टअप एरिया ठीक है. कोई भी इंटीरियर ओपन स्पेस आ रही है ठीक है या तो फिर कोई डक्ट सब्जेक्ट आ रहा है तो उसके मैक्सिमम 4% ऑफ द टोटल बिल्टअप एरिया जो वो एरिया कंसिडर कर रहे हैं ठीक है जो भी इंटीरियर पोर्शन हम ले रहे हैं वो टोटल बिल्टअप एरिया है उसका 4% ही एरिया वहाँ पे कंसिडर करना है या तो फिर कोई डक्ट आ रही है ठीक है. फिर उसके बाद उसने ऐसा भी दिखाया गया है कि बेसमेंट ओनली यूज फॉर दी पार्किंग हैविंग क्लियर हाइट लेस देन 2.8 मीटर इंक्लूसिव ऑफ बीम यानी कि जो बीम है वो भी उसमें इंक्लूडिंग है 2.8 मीटर में तो 2.8 मीटर से उसकी हाइट है वो लेस देन रहनी चाहिए ठीक है. जो भी हमने देखा था हमने आगे भी चर्चा की थी कि भाई बेसमेंट था और बेसमेंट और सेलर में यहाँ पे डिस्टेंस ये आपने दिखाया आपको दिखा गया था ठीक है. यहाँ पे था ए ग्रेटर देन 1/H था ठीक है और ये हमारा डिस्टेंस हो गया H. तो ये जो फंडा है ठीक है इसकी बात यहाँ पे हो रही है कि भाई बेसमेंट और यूज फॉर द पार्किंग हैविंग क्लियर हाइट लेस देन 2.8 मीटर तो ये 2.8 मीटर से हाइट कम होनी चाहिए. सिक्योरिटी केबिन अप टू 4 मीटर स्क्वायर बिल्टअप एरिया ठीक है. ये सिक्योरिटी केबिन है वो 4 मीटर स्क्वायर ऑफ टोटल बिल्टअप एरिया से रहनी चाहिए. वेदर सेट अप टू द 0.6 मीटर विच ऑफ प्रोजेक्शन यानी कि जो भी हमारा बिल्डिंग यूनिट हो गया और उसमें कहाँ पे भी कहीं पे भी प्रोजेक्शन स्पेसिस आ रहा है तो प्रोजेक्शन स्पेसिस जो है 0.6 मीटर विच रहनी चाहिए. स्टेयरकेस विथ लैंडिंग विथ इक्वल टू और लेस देन द स्टेयर विथ यानी कि जो भी हमारा स्टेप्स हो गया ठीक है जो भी हमारा वो स्टेप्स हो गया स्टेयर की जो भी हाइट हो गई तो ये पूरी हाइट जो रहेगी उसकी विथ और स्टेयर की विथ के बराबर रहनी चाहिए ठीक है. उसके ज़्यादा और कम यहाँ पे नहीं होनी चाहिए. फिर आता है गामतल. तो ये गामतल क्या है तो ये खास तौर पे ये वर्ड्स जो यूज़ हो रहा है गामतल वो एज ए ग्राम पंचायत यानी कि रूरल एरिया में ये ज़्यादा यूज़ हो रहा है. अभी हमको शायद पता नहीं रहता है कि ये गामतल क्या है. तो ऑल द लैंड विच हैज़ बीन इंक्लूड विद द साइट और विलेज ऑफ विलेज टाउन और सिटी बिफोर द इम्प्लीमेंटेशन डेट ऑफ टाउन प्लानिंग स्कीम. अभी ये बात हो रही है जब ये बात हो रही है कि ये गामतल है ना एक तरह से ऐसा है कि जब ये टाउन प्लानिंग स्कीम यहाँ पे डेवलप नहीं हुई थी ठीक है. अभी टाउन प्लानिंग स्कीम हमारा देश आज़ाद हुआ और ये जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन हमने एम्बेडेड किए ये हमने बनाए डिफरेंट उसमें एम्बेडेड आए उसमें हमने रिफॉर्म किए तो उसके पहले की ये बात है कि जब ये
कोई मान लो कि टाउन प्लानिंग स्कीम हम पहले किसको बोलते थे, तो कि अभी कोई भी एरिया हो उसका हमको देखना हो कि भाई हम अभी देखते हैं कि भाई उसका लॉन्जिट्यूड क्या है, लेटीट्यूड क्या है, उसका RL कोड क्या है, ठीक है, ये सारी अभी चीज़ें अभी हमको पता है, लेकिन उस टाइम हमको पता नहीं रहती थी। तो वो हम जो उसका प्लान था वो वहाँ की कोई विलेज की पास वो ग्राम पंचायत होती थी और उसके पास उसका प्लान रहता था कि भाई ये पूरा गांव है और गांव में ये कुछ ऐसा, वो बेसिकली स्केचअप के हिसाब से वो एक मैप रहता था, ठीक है, कि भाई ये वहाँ पे पोस्ट ऑफिस है, यहाँ पे बैंकिंग फैसिलिटी, ऐसे कुछ फ्री स्केच यहाँ पे रहता था, ऐसा कोई प्लान वगैरह नहीं रहता था, ठीक है। तो उसको हम बोलते थे गांव तक। फिर यहाँ पे आता है लाइफ प्लान। तो लाइफ प्लान हम किसको बोलेंगे कि भाई टू प्रिवेंट द ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ वेंटिलेशन एंड सनलाइट ऑफ वन बिल्डिंग ओवर द अदर बिल्डिंग्स ऑन अदर साइड ऑफ द रोड, हाइट ऑफ बिल्डिंग इज रेस्ट्रिक्टेड, लाइट प्लान इज फॉर्म्ड बाय द इमेजिनरी लाइन इंक्लाइंड एट 45 डिग्री टू 63 डिग्री 30 मिनट्स फ्रॉम एज ऑफ द रोड, ठीक है। यहाँ पे ये जो दिखाया गया है फंडा कि भाई एक तो वेंटिलेशन का जब भी प्रॉब्लम हो, एक बिल्डिंग खड़ी हो और उसके बाद दूसरी बिल्डिंग खड़ी हो, तो दूसरी बिल्डिंग को वेंटिलेशन नहीं आ रहा है, सनलाइट नहीं आ रहा है, तो उसके लिए हम क्या क्राइटेरिया कंसिडर कर सकते हैं, तो कि रोड की एज से लेके हमें एक इमेजनरी लाइन कंसिडर कर सकते हैं कि जो इंक्लाइन रे हो उसका जो एंगल बनता है वो एंगल है 45 डिग्री टू 63 डिग्री 30 मिनट्स फ्रॉम द एज ऑफ द रोड। When total height of the building touch light plan as shown in figure, there are the two options: either restrict the height or increase the margin distance to increase the height of building. ठीक है, यहाँ पे भी क्या है कि भाई दो क्राइटेरिया रहेगा कि टोटल हाइट ऑफ द बिल्डिंग टच लाइट प्लान शोन इन फिगर। यहाँ पे हम फिगर में अच्छी तरह से देख पाएंगे। देखो ये हमारा बिल्डिंग है, ये ग्राउंड फ्लोर हो गया, फिर फर्स्ट फ्लोर हो गया, सेकेंड फ्लोर हो गया, तो भी जो भी प्रोजेक्शन प्रोवाइड करना है, ठीक है, वो कुछ इस हिसाब से प्रोवाइड करना है कि ये रोड का एज है, मान लो कि ये राइट ऑफ वे का एज है, ठीक है, या मान लो कि ROW है, ये हमारा हो गया ROW। तो ROW की जो भी एज है, ठीक है, इससे जो एंगल बनता है वो विथ रिस्पेक्ट टू 63 डिग्री 30 मिनट्स के हिसाब से बनता है। तो देखो ये जो एज है बिल्डिंग की वहां पे कंसिडर हो रहा और एक यहाँ कंसिडर हो रहा, ठीक है, तो वो टच पॉइंट जो भी है तो क्या रहेगा, सन की जो भी लाइट, यहाँ पे मान लो कि एक सन है, ठीक है, तो वो सन की जो भी लाइट आएगी तो कुछ इस हिसाब से यहाँ पे उसके रेस पास होंगे, तो ये बिल्डिंग को उसका बेनिफिट मिलेगा। अभी क्या रहता है, ये बिल्डिंग का प्रोजेक्शन अभी मान लो कि आगे ले लिया, तो ये कुछ एंगल इस हिसाब से बनेगा, अभी कुछ एंगल इस हिसाब से यहाँ बन पा रहा होगा, ठीक है, तो भी वो ना बने इसी हिसाब से हमने एंगल कंसिडर किया 60 डिग्री 5 मिनट, यानी कि उसके हिसाब से जो भी हमारा बिल्डिंग का एंड पोर्शन है उसका टॉप एज है वो यहाँ पे टच होना चाहिए, ठीक है। और ये पूरी इमेजनरी लाइन है कि भाई बिल्डिंग को ये लाइन यहाँ पे बन नहीं रही है, लेकिन ये आर्टिफिशियल बन रही है कि भाई ऐसा कुछ यहाँ पे मैथमेटिकल फंडा यहाँ पे रहना चाहिए, ठीक है, ये हमको लाइट प्लान बताता है। फिर उसके बाद आता है टॉपिक मार्जिन। तो मार्जिन में क्या है, स्पेस फुली ओपन टू स्काई प्रोवाइडेड एट प्लॉट लेवल फ्रॉम द एज ऑफ द बिल्डिंग, ठीक है, दो स्पेस जो भी है हमारी फुली ओपन, यानी कि OTS मान लो कि ओपन टू स्काई है, प्लॉट लेवल फ्रॉम द एज ऑफ द बिल्डिंग, यानी कि जो भी बिल्डिंग की एज है वहाँ पे हम प्रोवाइड करते हैं, द मार्जिन बिटवीन द बिल्डिंग लाइन एंड एज ऑफ रोड इन केस ऑफ ए हाई राइज बिटवीन द इट डिसाइडेड फ्रॉम द लाइट प्लान, ठीक है। यहाँ पे एक तो वो मार्जिन स्पेस बोलते हैं किसको है कि वो मार्जिन स्पेस में कोई भी टाइप का यहाँ पे स्ट्रक्चर नहीं रहता है, ठीक है, वो पूरा OTS यानी कि ओपन टू स्काई रहता है। तो फिर मार्जिन बिटवीन द बिल्डिंग लाइन एंड एज ऑफ द रोड इन केस ऑफ हाई राइज बिल्डिंग बिटवीन इज डिसाइडेड फ्रॉम द लाइट प्लान, तो जो भी हाई राइज बिल्डिंग में हम डिसाइड करते हैं कि भाई एज ऑफ रोड कहाँ पे हो और ये मार्जिनल स्पेस कहाँ पे है, तो वो किससे प्लान होता है, तो कि एज ए रेफरेंस लाइट प्लान, ठीक है, वो लाइट प्लान को हम ध्यान में रखते हैं और उसके हिसाब से वो डिसाइड करते हैं। लाइट प्लान इज ड्रोन बाय द जॉइनिंग पॉइंट ऑन सेंटर ऑफ रोड टू द टॉप ऑफ द बिल्डिंग, लाइट प्लान इज ड्रोन बाई द ज्वाइनिंग द पॉइंट ऑफ सेंटर ऑफ रोड। देखो यहाँ पे एज ऑफ रोड नहीं लेना, ठीक है, अभी हाई राइज बिल्डिंग की जब बात हो रही है तो लाइट प्लान इज ए रेफरेंस टू द सेंटर लाइन। द लाइन ड्रोन शुड नॉट मेक एंगल विथ हॉरिजॉन्टल मोर देन द 53 डिग्री टू 63 डिग्री, ठीक है, अभी वो जो भी एंगल का डिफरेंस है वो बिटवीन इस हिसाब से होना चाहिए, यानी कि 53 डिग्री टू 63 डिग्री के बिटवीन उसका कुछ रीडिंग होना चाहिए, इसके अलावा ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मेंशन
इज अ मेंशन इन बाय लॉज ऑफ अथॉरिटीज गवर्निंग ज्यूरिसडिक्शन। ठीक है, तो ये जो भी क्राइटेरिया एंगल का बताया गया है एज अ बिल्डिंग बाय लॉज अथॉरिटी, गवर्नमेंट ने बताया है कि भाई कुछ इस हिसाब से क्राइटेरिया यहाँ पे इंस्टॉलेशन होना चाहिए। इन केस ऑफ हाई राइज बिल्डिंग ए पोडियम विच इज पेडेस्टल टाइप स्ट्रक्चर, द पोडियम शुड नॉट एक्सटेंडेड बियॉन्ड 3 meters फ्रॉम द बिल्डिंग लाइन एंड शुड हैव क्लियर ओपन स्पेस ऑफ ए 6 meters फ्रॉम द पोडियम लाइंस। ठीक है, यहाँ पे पोडियम, पोडियम हम किसको एक तो बोलते हैं कि ये जो भी हमारा कैंटिलीवर एक प्रोजेक्शन टाइप ही है, एक कैंटिलीवर पोर्शन ही है। ठीक है, लेकिन उसमें क्राइटेरिया क्या रहेगा तो कि शुड नॉट एक्सटेंडेड बियॉन्ड 3 meters। ठीक है, यहाँ पे वो डिस्टेंस है 3 meters से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कि फ्रॉम द बिल्डिंग लाइन से। शुड हैव क्लियर ओपन स्पेस 6 meters फ्रॉम द पोडियम लाइन्स। ठीक है, और क्लियर ओपन स्पेस कितना रहेगा तो कि 6 meters फ्रॉम द पोडियम लाइन्स। तो ये जो दोनों क्राइटेरिया है वो अब तो हमको ध्यान में रखना है। मेन एम ऑफ प्रोवाइडिंग द पोडियम इज टू हैव द टू लेयर ऑफ मार्जिन स्पेस इन द हाई राइज बिल्डिंग। उसका मेन प्रोवाइडिंग ऑब्जेक्ट क्या है भाई, जो भी प्रोवाइडिंग पोडियम है इज हैव टू लेयर मार्जिन स्पेस इन हाई राइज बिल्डिंग, यानी कि जो भी हाई राइज बिल्डिंग है उसमें खास तौर पे यहाँ पे पोडियम यहाँ पे प्रोवाइड हो रहा है। देखो हम फिगर में देखते हैं कि ये हमारा प्लिंथ हो गया, ये फर्स्ट फ्लोर हो गया या सेकंड फ्लोर हो गया। ठीक है, यहाँ पे ये प्लिंथ लेवल है, तो ये रोड का मार्जिन बताया गया है। तो ये जो भी पूरा पोर्शन रहेगा, ठीक है, ये पोडियम लाइन से उसका डिस्टेंस रहेगा 6 meters। ठीक है, और हमको दूसरा है कि ये बताया गया है कि नॉट एक्सटेंडेड बियॉन्ड द 3 meters फ्रॉम द बिल्डिंग लाइन, बिल्डिंग लाइन से वो 3 meters से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, और ये उसकी विड्थ आप ले सकते हैं, टोटल विड्थ जो आप ले पाओगे वो रहेगा 6 meters, और ये हाइट रहेगी हमारी 3 meters। तो ये 6 और 3 का क्राइटेरिया यहाँ पे इंस्टॉलेशन करना है। ठीक है, फिर देखो यहाँ पे भी फिगर में भी बताया कि एक मैक्सिमम यहाँ पे 3 meters डिस्टेंस है। ठीक है, और इसकी अभी हमारा ये साइड व्यू ही हमको दिख रहा है। ठीक है, अभी मान लो ये पूरा कुछ इस हिसाब से होगा, तो ये जो विड्थ हमारी रहेगी, ठीक है, ये हमारी जो भी विड्थ रहेगी वो कुछ मैं यहाँ पे 3D ड्राइंग्स में आपको बताता हूँ। ठीक है, कुछ इस हिसाब से रहेगा, तो ये जो हमारा डिस्टेंस है वो हमारा हो गया 3 meters, यानी कि अभी वो साइड व्यू हमको दिख रहा है, और यहाँ ये जो दिख रहा है वो हमारा हो गया 6 meters के हिसाब से। ठीक है, तो ये कुछ पोडियम का फंडा है कि भाई इस हिसाब से यहाँ पे उसका क्राइटेरिया इंस्टॉलेशन करना है एज पर गवर्नमेंट अथॉरिटी रूल्स एंड रेगुलेशन बिल्डिंग बाई लॉज। फिर उसके बाद आता है मास्टर प्लान। तो मास्टर प्लान हम किसको बोलते हैं, मास्टर प्लान इज फॉर्मुलेटेड अंडर एनी रिलेवेंट एक्ट, टाउन एंड कंट्री प्लानिंग और डेवलपमेंट एक्ट और म्यूनिसिपल एक्ट फॉर एनी टाउन अप्रूव एंड नोटिफाइड बाय द स्टेट गवर्नमेंट। यानी कि मास्टर प्लान इसको हम बोलते हैं कि जो भी वहाँ की अथॉरिटी है, यानी कि मान लो कि टाउन प्लानिंग एंड कंट्री प्लानिंग डेवलपमेंट अथॉरिटी है, म्यूनिसिपल एक्ट हो गई, ग्राम पंचायत एक्ट है, वहाँ पर कुछ लग रही है, तो जो भी एरिया जिसके अंडर में आ रहा है उससे हम कुछ ना कुछ अप्रूव करते हैं, उसको नोटिफाई टू स्टेट गवर्नमेंट करते हैं, उसको हम बोलते हैं मास्टर प्लान। ठीक है, अभी बात हो रही है मेज़नाइन फ्लोर की, तो मेज़नाइन फ्लोर एंड इंटरमीडिएट फ्लोर बिटवीन द टू फ्लोर ओवर हैंगिंग और ओवर लुकिंग ए फ्लोर। ठीक है, ओवर हैंगिंग इंटरमीडिएट बिटवीन द फ्लोर, ये टू फ्लोर हो गए, यानी कि फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर, उसके बीच का जो भी पोर्शन है ओवर हैंगिंग पोर्शन रहेगा, यानी कि एक टाइप का प्रोजेक्टिंग पार्ट हो गया और कैंटिलीवर पोर्शन हो गया। ठीक है, ओवर लुकिंग फ्लोर है, तो मेज़नाइन फ्लोर शुड हैव द मिनिमम हेडरूम तो 2.8 meters हो गया, उससे ज़्यादा हम नहीं ले पाएंगे, सॉरी मिनिमम 2.1 है। ठीक है, तो 2.1 तो हमको रखना ही, यानी कि उससे उसके ज़्यादा हम कितना कंसिडर कर सकते हैं तो कि 2.8। ठीक है, अभी 2.8 से हमको ज़्यादा नहीं लेना है मेज़नाइन फ्लोर। तो मेज़नाइन फ्लोर कैन बी यूज एज अ वर्किंग स्पेस और फॉर स्टोरेज। ठीक है, अभी मान लो कि कोई वर्किंग स्पेस यहाँ पे प्रोवाइड करनी हो, खास तौर पे ये जो मेज़नाइन फ्लोर है ना वो इंडस्ट्रियल एरिया में खास तौर पे बहुत आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, वो रेसिडेंशियल में कम होते जा रहे हैं अभी, वो पुराने जो भी आप हाउस होल्ड यहाँ पे देखोगे तो वहाँ पे वो मेज़नाइन फ्लोर आपको इंस्टॉलेशन मिलेगा। ठीक है, लेकिन जो भी नया हाउस होल्ड बन रहा है उसमें ये मेज़नाइन फ्लोर अभी नहीं है, वो सिर्फ सीमित रह गया है इंडस्ट्रियल जो भी कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसमें सीमित रह गया है। इंटरमीडिएट फ्लोर बिटवीन द टू फ्लोर्स ऑफ एनी स्टोरी फॉर्मिंग एन इंटीजर पार्ट ऑफ द फ्लोर बिलो। देखो यहाँ पे दिखाया गया है, तो मैक्सिमम ये जो पोर्शन रहेगा ना, ये हमारा पूरा जो पोर्शन, ठीक है, तो ये इसको बोलते हैं हम मेज़नाइन फ्लोर, यानी कि ये हमारा फर्स्ट फ्लोर हो गया। ठीक है, देख लो ये पूरा का पूरा फर्स्ट फ्लोर का टोटल एरिया हो गया, यानी कि ये उसकी क्या हो गई तो कि टोटल एच हो गई। ठीक है, तो इसको मिनिमम 1.2.1 के हिसाब से यहाँ पे कंसीडर करना है।
तो ये एक प्रोजेक्टिव पार्ट है जो ये वॉल से अटैच है, ठीक है। और ये एज ए स्टोरेज पर्पस के लिए हम यूज करते हैं। और मैक्सिमम एल बाई थ्री यानी कि ये पूरा लेंथ एल एज ए कंसिडर करते हैं, तो ये जो टोटल लेंथ उसकी आएगी उसके एल ऑफ द थर्ड आएगी, यानी कि उसका वन ऑफ थर्ड पार्ट यहाँ पे कंसिडर करना है एल का, ठीक है। तो ये पूरी हो गई और उसकी वो मिनिमम जो भी हाइट रहेगी वो 2.1 मीटर से 2.1 मीटर यहाँ पे कंसिडर लेगी। अभी उसके बाद आ रहा है हमारा सेटबैक डिस्टेंस। तो सेटबैक इज अ स्ट्रिप ऑफ लैंड अलोंग एंड और स्ट्रीट वेयर ओनर कैन नॉट कंस्ट्रक्ट स्ट्रक्चर। द विथ ऑफ सेटबैक वेरियस फ्रॉम 1 to 1.5 मीटर फॉर द फुली डेवलप्ड सैचुरेटेड एरिया एंड 4.5 मीटर टू 6 मीटर फॉर न्यू और अंडर डेवलप्ड एरिया। देखो यहाँ पे क्या है, दोनों में डिफरेंस है रीडिंग में। एक तो हम सेटबैक बोलते किसको, तो वो अच्छी तरह से हमको फिगर में ही समझ में आएगा। देखो ये जो डिस्टेंस है ना, फ्रंट यार्ड सेटबैक यहाँ पे लिखा है, तो ये क्या है कि भाई ये पूरा हमारा बिल्डिंग का यूनिट यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। ये पूरा बिल्डिंग का कुछ यूनिट यहाँ पे हमको बताया गया है, तो ये यूनिट हो गया हमारा बिल्डिंग की, जहाँ पे बिल्डिंग यहाँ पे खड़ा हो गया मान लो। तो बिल्डिंग का साइड का जो जो भी मार्जिनल स्पेस है, ये साइड यार्ड सेटबैक हो गया दोनों साइड, ये बैक रियर यार्ड हो गया सेटबैक, ये फ्रंट यार्ड हो गया। तो एक तो बोलते हैं जो भी मार्जिनल स्पेस है उसको हम बोलते हैं सेटबैक डिस्टेंस। तो इसने बताया कि विथ ऑफ सेटबैक वेरियस फ्रॉम 1 मीटर टू 1.5 मीटर फॉर फुली डेवलप्ड सैचुरेटेड एरिया, यानी कि जो भी एरिया ऐसा है कि उसमें जितना भी अभी एक्सटेंशन होना था वो हो गया, फुली डेवलप हो गया, उसके बाद उसकी कोई अदर स्पेसिस यहाँ पे अभी ऐसा कोई पार्ट बचा ही नहीं कि अभी वहाँ पे हम फ्यूचर में कंस्ट्रक्शन कर पाएंगे। तो ये जो एरिया है वो फुली डेवलप है, तो फिर फुली सैचुरेटेड एरिया हो गया। तो जो भी फुली सैचुरेटेड एरिया है उसमें हम वो प्रोवाइड करेंगे स्पेस, तो उसका डायमेंशन कम होगा, यानी कि 1 मीटर टू 1.5 मीटर रहेगा। अगर मान लो कि कोई अंडर डेवलप एरिया है, या तो फिर अभी कंस्ट्रक्शन हो रहा है या तो फिर फ्यूचर में होने वाला है, तो उसके लिए हम वो सेटबैक डिस्टेंस हम छोड़ने वाले हैं 4.5 मीटर टू 6 मीटर, ठीक है। तो ये डिफरेंस है दोनों में। बेनिफिट ऑफ द सेटबैक क्या क्या बेनिफिट है वो भी आप अच्छी तरह से जानते हो कि भाई बेटर अपीयरेंस ऑफ द स्ट्रीट एंड बिल्डिंग्स, ठीक है, अभी ज़्यादा कंजेस्टेड ना लगे इसके लिए भी ये होना चाहिए। बेटर एयर एंड लाइट वेंटिलेशन एंड अदर सर्विसेज, ठीक है। सेटबैक कैन बी यूज फॉर द गार्डनिंग, पार्किंग, रिक्रिएशनल एक्सेट्रा। बेटर प्राइवेसी, प्रोटेक्शन फ्रॉम द नॉइस एंड डस्ट एज इन मैनेजमेंट ऑफ एमरजेंसीज लाइक अ फायर, एम्बुलेंस एंड रिपेयर एक्सेट्रा। कैन बी एक्वायर्ड बाई गवर्नमेंट इन फ्यूचर फॉर रोड वाइडनिंग और फॉर द सम अदर्स पब्लिक पर्पसेस, ठीक है। तो ये सारे उसके बेनिफिट है कि भाई अगर मान लो कि हमको गार्डनिंग करना हो, पार्किंग स्पेस प्रोवाइड करना हो, पार्किंग रिक्रिएशन प्रोवाइड करना हो, बेटर प्राइवेसी प्रोटेक्शन यहाँ पे प्रोवाइड करना हो, नॉइस और डस्ट का जो भी प्रॉब्लम है उसको सोल्व करना हो, इमरजेंसी हो गई कोई, ठीक है, फायर या तो फिर एम्बुलेंस या तो फिर कोई रिपेयरेंस मेंटेनेंस पर्पस, तो वो जो भी हमको करना हो तो उसके लिए हमको सेटबैक डिस्टेंस यहाँ पे चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो उसके ये बेनिफिट्स है। तो फिगर भी हमने देख लिया। अभी हम जा रहे हैं नेक्स्ट टाइटल बिल्डिंग बाय लॉज बाय द लोकल अथॉरिटी। जो भी लोकल अथॉरिटी है उसके पास हमको क्या क्या अप्रूवल लेना पड़ेगा, तो वो जो सारे डॉक्यूमेंट्स है वो कुछ इस हिसाब से इस टाइटल से हमको क्लियर करने होंगे कि भाई टाइटल एक्सटेंड एंड कमेंसमेंट डेफिनेशंस प्रोसीड्यूर टू टेक परमिशन फॉर कंस्ट्रक्शन। जो भी प्रोसीड्यूर है वो भी हमको लेनी पड़ेगी कंस्ट्रक्शन की। रिक्वायरमेंट्स हो फॉर कंस्ट्रक्शन क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होगी कंस्ट्रक्शन लेके, डिसीजन ऑफ अथॉरिटी टू ग्रांट रिफ्यूज परमिशन, वो परमिशन का जो कुछ डिसीजन है वो अथॉरिटी के ऊपर डिपेंड करेगा। इंस्पेक्शन एट ए साइट, कंस्ट्रक्शन प्रोसीड्यूर, ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट यानी कि बिल्डिंग यूज सर्टिफिकेट यानी कि BU सर्टिफिकेट, तो किस हिसाब से आपको बिल्डिंग को यूज करना है, रेसिडेंशियल है, इंडस्ट्रियल है, कोई एक्सप्लोजिव यूजेस वहाँ पे कर रहे हो बिल्डिंग में, ठीक है, तो वो सारे उसका टाइप हमको देना पड़ेगा, वो सर्टिफिकेट हमको निकलवाना रहेगा। डेवलपमेंट और गवर्नमेंट वर्क अप्रूवल प्रोसीड्यूर, रजिस्ट्रेशन ऑफ इंजीनियर प्रोसीड्यूर टू ऑब्टेन लाइसेंस यानी कि रजिस्ट्रेशन टू प्रैक्टिस एज ऑथोराइज इंजीनियर, ठीक है। अभी जो भी हमारा स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है या तो फिर हमारा प्लान एलिवेशन सेक्शन रहेगा वो ऐसे ऑथोराइज जो भी इंजीनियर है उसके पास से उनको अप्रूवल लेना रहेगा। फिर आता है गाइडलाइंस फॉर द डेवलपमेंट ऑफ लैंड, ठीक है, विजार्ड रोड, ओपन स्पेसिस एक्सेट्रा, डेवलपमेंट ऑफ रिक्वायरमेंट ऑफ ग्रांतल एरिया, डेवलपमेंट रिक्वायरमेंट फॉर द अदर देन ग्रांतल एरिया यानी कि वो विलेज एरिया में नहीं आ रहा है तो ग्रांतल से अदर उसकी कोई गवर्नमेंट अथॉरिटी आएगी तो उसके पास से आप डेवलपमेंट रिक्वायरमेंट क्या क्या है वो लेनी रहेगी। गाइडलाइन फॉर द कंपाउंड वॉल्स एंड गेट्स, गाइडलाइन फॉर द डेवलपमेंट ऑफ नियर वाटर कोर्स
or other scheme, guideline for development of a low cost housing, provision for special development for some protected areas like airports, defense area, etc. ठीक है, अभी ये सारी चीजें हमको कंसीडर करनी है एज अ लोकल अथॉरिटी थ्रू. ठीक है, तो ये सारे अभी बिल्डिंग बाय लॉज हमको ध्यान में रखना है कि भाई वो लोकल अथॉरिटी में आ रहा है या तो फिर कोई डिस्ट्रिक्ट एरिया में कंसीडर हो रहा है, वो कोई तालुका एरिया में कंसीडर हो रहा है, जो भी उसका लोकल अथॉरिटी हो वहाँ से ये भी सारी चीज़ वहाँ पे अप्रूव लेनी रहेगी या प्रिपरेशन करनी रहेगी. फिर आता है हमारा जनरल बिल्डिंग रिक्वायरमेंट. तो जनरल बिल्डिंग रिक्वायरमेंट क्या रहेगा, तो कि भाई एक तो एलिवेटर्स हो गया, लोकेशन ऑफ ओपनिंग, लिफ्ट और स्टे, रैंप हो गया, फायर प्रोटेक्शन, रूफ, प्लिंथ, टेरेस, सेलर एक्सेट्रा. ठीक है, तो ये सारी हमारी जनरल रिक्वायरमेंट है. फिर उसके बाद आता है स्पेशल रेगुलेशंस फॉर दी सिनेमाज, लेक्चर हॉल्स, थिएटर्स, टाउन हॉल्स, मीटिंग हॉल्स. तो ये सारे हैं, उसके लिए स्पेशल कुछ कुछ ना कुछ रेगुलेशंस रहेगा. ठीक है, तो वो भी हमको ध्यान में रखना है. फिर उसके बाद आता है पार्किंग रेगुलेशंस, गैसोलीन फिलिंग स्टेशन और पेट्रोल पंप कार सर्विस स्टेशन रेगुलेशंस, कंट्रोल ऑफ साइन होल्डिंग्स एंड आउटडोर डिस्प्ले स्ट्रक्चर, टेलीफोन एंड मोबाइल टावर रेगुलेशंस. तो जो भी ये मोटिव स्ट्रक्चर है उसके लिए कुछ ना कुछ रेगुलेशंस यहाँ पे इंस्टॉलेशन हो गए, तो वो भी हमको ध्यान में रखने हैं. माइनिंग या तो फिर क्वेरिंग एंड ब्रिक क्लीन किल रेगुलेशंस, कोई भी माइनिंग हो रहा है अभी, कोई क्वेरी यानी कि खान का एरिया है, ठीक है, तो वो भी हमको ध्यान में रखना है. कंट्रोल ऑफ एयर एंड वाटर पॉल्यूशन अभी क्या है, कंट्रोल ऑफ ड्रेन सीवर ड्रेनेज एंड सीवेज वर्क गाइडलाइंस फॉर फैसिलिटी और फिजिकल हैंडीकैप्ड पर्सन. ठीक है, तो उसके लिए भी हमको गाइडलाइन और फैसिलिटी क्या क्या देनी है वो भी हमको ध्यान में रखना है. पेनल्टीज फॉर द वायोलेशन ऑफ लॉज. ठीक है, अभी मान लो कि हमने कोई रूल्स और रेगुलेशंस यहाँ पे ब्रेक किए तो उसकी पेनल्टीज क्या है उसका भी हमको नॉलेज होना चाहिए. फिर आता है ट्री प्लांटेशन रेगुलेशंस, लैंड यूज जोनिंग गाइडलाइंस. तो ये जो सारे लोकल अथॉरिटीज क्राइटेरिया एज पर दी टाउन प्लानिंग अथॉरिटी स्कीम है उसके रिगार्डिंग हमको ये ध्यान में रखना है. फिर उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट लिस्ट ऑफ फॉर्म्स एंड सर्टिफिकेट्स, कौन कौन से हमको सर्टिफिकेट यहाँ पे वो प्रिपेयर करना है. तो कि एप्लीकेशन फॉर्म फॉर डेवलपमेंट परमिशन, एप्लीकेशन फॉर्म फॉर ब्रिक किल्न माइनिंग या तो फिर केयरिंग यानी कि कोई खान का एरिया पर माइनिंग एरिया है या तो फिर ब्रिक की कोई मैन्युफैक्चरिंग जहाँ पे हो रहा है वो एरिया है. सर्टिफिकेट फॉर अंडरटेकिंग फ्रॉम द रजिस्टर आर्किटेक्ट एंड इंजीनियर से हमको लेना रहेगा. सर्टिफिकेट फॉर अंडरटेकिंग ऑफ रजिस्टर स्ट्रक्चरल डिजाइनर की हमको जरूरत रहेगी. सर्टिफिकेट फॉर अंडरटेकिंग ऑफ ए रजिस्टर क्लर्क ऑफ वर्क्स या तो फिर साइट सुपरवाइजर या तो फिर डेवलपर या तो फिर ऑनर से. सर्टिफिकेट फॉर द अंडरटेकिंग फॉर हैजार्ड और सेफ्टी एक्सेट्रा. तो ये जो सारे सर्टिफिकेट्स है वो हमको प्रिपेयर करने रहेंगे. अभी हमारा नेक्स्ट आ रहा है लोकल अथॉरिटी अप्रूव्स द प्लान सबमिटेड इन द प्रिस्क्राइब फॉर्मेट एंड सब्जेक्ट ऑफ फॉलोइंग सर्टिफिकेट सर्टिफाइड फुलफिल. ठीक है, अभी जो भी लोकल अथॉरिटी वो अप्रूव देती है तो प्लान सबमिटेड प्रिस्क्राइब फॉर्मेट, ये जो फॉर्मेट है उसके रिगार्डिंग ही हमको काम करना है. वो क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए यहाँ पे, परमिसिबल सेटबैक और ओपन स्पेस होना चाहिए बिल्डिंग में, परमिसिबल बिल्डिंग हाइट कितनी है वो सी, लाइट प्लान. ठीक है, अभी वो लाइट प्लान हमने देखा कि भाई लाइट प्लान में क्या हो रहा है, तो वो लाइट प्लान का एरिया भी यहाँ पे जो भी रूल्स रेगुलेशंस है वो यहाँ पे फॉलो होना चाहिए. फिर उसके बाद आता है परमिसिबल फ्लोर स्पेस इंडेक्स यानी कि FSI और FAR रेशियो क्या है, परमिसिबल यूज ऑफ बिल्डिंग क्या है यानी कि BU सर्टिफिकेट हमको लेना है गवर्नमेंट से, अरेंजमेंट ऑफ ओपनिंग स्टेयर लिफ्ट एंड व्हीकल पार्किंग यानी कि कम्युनिकेशन सिस्टम क्या है वहाँ पे, मिनिमम स्पेसिफाई सैनिटरी फैसिलिटीज, मिनिमम रिक्वायरमेंट्स ऑफ एरिया ऑफ रूम, मिनिमम रिक्वायरमेंट्स ऑफ बिल्डिंग सर्विसेज यानी कि गैस सप्लाई लाइन, इलेक्ट्रिक सप्लाई लाइन, वाटर सप्लाई एंड ड्रेनेज सिस्टम. तो ये सारी जो बिल्डिंग सर्विसेज है उसको भी हमको ध्यान में रखना है. फिर डॉक्यूमेंट्स टू बी सबमिटेड फॉर अप्रूवल ऑफ द रिकॉर्ड फॉर डेवलपमेंट ऑफ प्रॉपर्टी. तो जो भी रिकॉर्ड है वो रिकॉर्ड कहाँ पे हमको इंस्टॉलेशन करवाना है कि भाई एज अ गवर्नमेंट अप्रूवल जो भी कमेटी है उसके पास वो रिकॉर्ड होना चाहिए कि भाई डेवलपमेंट ऑफ प्रॉपर्टी क्या है. तो उसके लिए टोपोग्राफिकल मैप होना चाहिए, इंडेक्स मैप होना चाहिए, की प्लान, साइट प्लान, लेआउट प्लान, वर्किंग ड्राइंग इंक्लूडिंग द सर्विस प्लान्स, ओनरशिप डीड. ठीक है, अभी वो ओनरशिप डीड यानी कि क्या हुआ, एक प्रकार का एक फॉर्म है, एक सर्टिफिकेट यहाँ पे होगा कि भाई वो 100 रुपीज का कोई स्टैम्प होगा, फिर वो एज ए प्रोपराइटरशिप है, एज ए पार्टनरशिप है, वो फॉर्म किस हिसाब से, वो डीड किस हिसाब से हुआ वो भी हमको ध्यान में रखना है यानी कि ओनरशिप डीड इसको बोलते हैं. तो इसके बाद आता है एप्लीकेशन फॉर्म. ठीक है, तो ये सारे जो क्राइटेरिया है वो हमको ध्यान में रखना है एज ए डेवलपमेंट अथॉरिटी डेवलपमेंट प्रॉपर्टी. फिर
फिर हम बात करते हैं कि भाई टोपोग्राफिकल मैप, उसमें क्या क्या आता है। तो मैप्स कवरिंग द लार्ज एरिया लाइक ए विलेज, तालुकास, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और कंट्रीज, शोइंग द हॉरिजॉन्टल लाइक बिल्डिंग फीचर्स एज वेल एज द वर्टिकल फीचर्स। ठीक है, वो कौन सी अथॉरिटी के अंडर में वो एरिया आता है, तो उसका एक तो टोपोग्राफिकल मैप यहाँ पे होना चाहिए, उसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल फीचर्स क्या रहेंगे। माउंटेन एरिया है, वैली इन द फॉर्म ऑफ द कंटूर्स आर अवेलेबल इन फॉर्म ऑफ टॉप शेप्स प्रिपेयर एंड शोन बाय द सर्वे ऑफ इंडिया डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ठीक है, अभी जो भी वो एरिया है वो कोई टेरेन एरिया है, कोई वो ऐसे रेन एरिया है, वो प्रॉपर क्या रहता है फ्लैट एरिया है, वो कोई माउंटेन एरिया है, कोई वैली एरिया है, तो जो भी वहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रहा है किस एरिया में हो रहा है, तो उसका जो भी वो कंटूर मैप्स है, ठीक है, वो सर्वे ऑफ इंडिया डिपार्टमेंट है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के हिसाब से वो उसको प्रिपेयर रखती है वो डेटा को। ठीक है, फिर उसके बाद आता है हमारा इंडेक्स मैप। तो इंडेक्स मैप आर रिकॉर्डेड फॉर द प्रॉपर एड्रेस इन सिटी एंड विलेज प्रिपेयर एंड मेंटेन बाय द सिटी सर्वे ऑफिस ऑफ स्टेट गवर्नमेंट्स। ठीक है, अभी ये जो टोपोग्राफिकल मैप है वो हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट ये मेंटेन करता था, सर्वे ऑफ डिपार्टमेंट, सर्वे ऑफ इंडिया डिपार्टमेंट। अभी जो ये इंडेक्स मैप है वो पर्टिकुलर जो भी इंडेक्स मैप यानी कि जो भी स्टेट है वो स्टेट के अंदर में जो भी डिस्ट्रिक्ट आ रहा है और जो भी विलेज आ रहे हैं उसका इंडेक्स मैप प्रिपेयर किसको करना रहता है, तो कि जो स्टेट गवर्नमेंट ऑफ ऑफिस है, ठीक है, उसको सिटी सर्वे ऑफिस से यहाँ पे वो प्लान का रिकॉर्ड रखेगी। सिटी सर्वे ऑफिस मेंटेन द रिकॉर्ड्स ऑफ लैंड एंड प्रॉपर्टीज ऑफ ईच सर्वे नंबर्स ऑन देयर द ओनर्स आल्सो। वो कौन से ओनर्स है, उसका जो प्रॉपर्टी का नंबर है वो क्या है, जो सारी प्रिपेरेशन है वो जो सारे रिकॉर्ड है वो कौन प्रिपेयर करता है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे प्रिपेयर कर रहा है। फिर आ रहा है हमारा की प्लान। तो की प्लान यहाँ पे फिगर में भी अच्छी तरह से दिया गया है कि भाई मान लो कि भाई पर्पस ऑफ अ की प्लान इज टू लोकेट द साइट ऑफ कंस्ट्रक्शन इन टू इन रीजन, यानी कि इसका एक ही मतलब है की प्लान का, कि अभी आपने भी देखा हो कि अभी मान लो कि आपके घर को इन्विटेशन आ रहा है, ठीक है, वो इन्विटेशन का जो भी जहाँ पे जो रीजन है वो इन्विटेशन जहाँ पे दिया गया है जिस लोकेशन का, वो लोकेशन आपको नहीं पता है, तो एज ए रेफरेंस वो जो भी इन्विटेशन कार्ड है वो कार्ड के पीछे एक मैप रहता है। ठीक है, वो मैप को हम बोल सकते हैं की प्लान। क्यों, वो मैप में क्या दिया गया, क्योंकि मैप में कोई हाईलाइट पोर्शन किया रहता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे एक हाईलाइट पोर्शन है, ठीक है, यहाँ पे लिखा है बालाजी फ्लैट्स, तो यहाँ पे हमको पहुँचना है, तो उसके रिगार्डिंग वो उसका पेरीफेरी जो भी एरिया रहेगा, यानी कि उसका विवेकानंद यहाँ पे रोड जा रहा है, यहाँ पे सागर अपार्टमेंट है, ठीक है, उसके ऊपर यहाँ पे उसके राइट साइड में पूजा एस्टेट है, यहाँ पे बॉटम साइड में, बॉटम लेफ्ट में अल्फा मॉल है, यहाँ पे फिर एक रोड जा रहा है, तो ये जो कुछ है वो आसपास का जो भी एरिया है, ठीक है, वहाँ पे एज ए नॉर्थ रेफरेंस देखिए यहाँ पे जो भी बताया गया है, यहाँ पे पथिक सर्कल दिया गया है, तो ये जो पूरा एरिया है, ठीक है, और हमको जहाँ पे पहुँचना है उसके अराउंड में जो भी स्ट्रक्चर यहाँ पे बताया गया है उसको बोलते हैं की प्लान, कि उसके रेफरेंस से अगर मान लो कि हमने पथिक रोड यहाँ पे, पथिक सर्कल यहाँ पे हमने देखा है लेकिन ये नहीं देखा है, ये नाम नहीं पता है, तो यहाँ इसके रेफरेंस तो यहाँ पे हम पहुँच पाए। ठीक है, तो ये हो गया हमारा की प्लान। ठीक है, तो जो वो उसका स्टैंडर्ड है वो क्या है, कि द प्लान शो द मेन रोड्स एंड वेल नोन बिल्डिंग्स एज अ लैंडमार्क टू रीच एट साइट, की प्लान शुड बी कवर एरिया 2 किलोमीटर रेडियस अराउंड द साइट, यानी कि जो टू जो भी लोकेशन है, जो भी हमको जहाँ पे पहुँचना है, यहाँ पे हमको पहुँचना है, तो इसकी 2 किलोमीटर की जो भी रेडियस है उसमें जो भी एरिया कंसिडर हो रहा है वो हमको एज अ प्लान हम की प्लान बता सकते हैं। की प्लान आर ड्रोन टू द स्केल ऑफ ए 1 in 10,000 एरिया कवरिंग द प्रॉपर्टी इज हाइलाइटेड विच हैचिंग द लाइंस। ठीक है, 1 in 10,000 के हिसाब से ये जो स्केल दिया गया है इसके हिसाब से हम यहाँ एरिया डिजाइन कर रहे हैं। फिर उसके बाद हमारा आता है साइट प्लान। द प्लान इज एग्जैक्टली लोकेटेड प्रॉपर्टी विथ रेफरेंस टू द एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टीज इन ऑल फोर डायरेक्शन ऑन वेरी एडजेसेंट लैंड। ठीक है, यहाँ पे साइट प्लान में क्या है, देखो ये जो प्लान है वो हमारा की प्लान में क्या था, तो कि पेरीफेरी 2 किलोमीटर रेडियस में सारा प्लान दिया गया था, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है, यहाँ पे बात हो रही है साइट प्लान की। तो साइट प्लान में क्या है कि प्लान एग्जैक्टली लोकेटेड प्रॉपर्टी विथ रेफरेंस टू द एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टीज इन ऑल फोर डायरेक्शन है, कि जो भी चारों डायरेक्शन है उसमें वो पिक्चर जूम करके आपको बताया गया है कि भाई ये जो प्रॉपर्टी लाइन है यहाँ यहाँ से पास हो रही है और ये उसका जो भी एरिया है ये कवर हो रहा है। देखो यहाँ पे 18 मीटर है, यहाँ पे 15 मीटर है, यहाँ पे मार्जिन जो है वो 3 मीटर्स का मार्जिन है, ठीक है, यहाँ पे 2.5 मीटर्स का यहाँ पे मार्जिन है, यहाँ पे 3 मीटर का पार्किंग है, ये कॉलोनी रोड यहाँ पे जा रहा है, ये मेन होल है यहाँ पे कवर किया गया है, यहाँ पे एंट्री है, ये पार्किंग हो गया, ये टोटल पूरा बिल्टअप एरिया हो गया, तो इस हिसाब से यहाँ पे कुछ दिया गया है।
ठीक है, जो रियर पार्किंग स्पेस है वहां पे दिया गया है हमको, अंडरग्राउंड वाटर टैंक यहाँ पे दिया गया है, फिर यहाँ पे OHWT यानी कि ओवरहेड वाटर टैंक हमको दिया गया है, ठीक है। फिर यहाँ पे IC यानी कि वो क्या रहेगा, तो इंस्पेक्शन चैम्बर यहाँ पे दिया गया है। तो ये जो पूरा प्लान है वो मेंशन करके हमको दिया जाता है, तो उसको हम बोलते हैं एज ए साइट प्लान, ठीक है। तो उसकी जो हम टेक्निकल फंडा की अगर बात करें तो स्केल में वेरी फ्रॉम द 1 in 500 टू 1 in 1000 डिपेंडिंग अपॉन द साइज ऑफ द लैंड एंड द ओनरशिप, ठीक है। वो जो भी प्लॉट एरिया रहेगा या तो फिर बिल्डिंग यूनिट एरिया रहेगा, इसके हिसाब से यहाँ पर स्केल कंसिडर हो रहा है। तो ये हो गई बात साइट प्लान की। अभी नेक्स्ट आ रहा है लेआउट प्लान। इन केस ऑफ द वेरी लार्ज एरिया अंडर द डेवलपमेंट कंटेनिंग नंबर ऑफ बिल्डिंग्स, लेआउट प्लान इज प्रिपेयर्ड। लेआउट में क्या होगा, तो इन केस ऑफ वेरी लार्ज एरिया अंडर द डेवलपमेंट कंटेनिंग द नंबर ऑफ बिल्डिंग्स, यानी कि पूरा टाउनशिप अगर मान लो ना, पूरा टाउनशिप की अगर बात की जाए तो अभी वो लेआउट प्लान में आएगा। क्यों, तो कि देखो यहाँ पे फिगर में दिया गया है, यहाँ पे एक रोड जा रहा है, यहाँ फ्रंट में एक रोड है और यहाँ पे रियर में एक रोड है और बीच में से एक कॉलोनी रोड जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे प्रॉपर्टी का नंबर दिया गया है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ठीक है, 9, 10, 11, फिर यहाँ से 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 और 21, 22, ठीक है। तो ये जो पूरा प्लान है यानी कि एक से ज्यादा सर्वे नंबर यहाँ पे कंसिडर हो रहे हैं प्रॉपर्टी के, तो ये इसको हम बोलेंगे लेआउट प्लान। इन केस ऑफ ए वेरी लार्ज एरिया अंडर द डेवलपमेंट कंटेनिंग नंबर ऑफ ए बिल्डिंग्स, लेआउट प्लान इज प्रिपेयर्ड। फॉर एग्जाम्पल रेसिडेंशियल कॉलोनीज, कॉलेज कैंपस, इंडस्ट्रियल पार्क एक्सेट्रा, वो सारी चीजें, ठीक है। अभी मान लो कि रेसिडेंशियल कॉलोनी है, कॉलेज कैंपस है, इंडस्ट्रियल पार्क है, वो कोई एक ही एरिया में या तो फिर कंसिडर हो रहे हैं, तो उसको हम बोलते हैं एज ए लेआउट प्लान। लेआउट प्लान और लोकेशन ऑफ ए वेरियस बिल्डिंग्स, रोड, एम्यूनिटीज, पार्क, लैंडस्केपिंग, रिक्रिएशनल प्लेसेस एंड रिफ्रेशमेंट एरिया, सर्विस एरिया, सिक्योरिटी पॉइंट एक्सेट्रा आर ड्रोन। ये जो सारी एम्यूनिटीज है वो यहाँ पे कंसिडर होनी चाहिए। एक तो स्केल में वेरी फ्रॉम 1 in 500 टू लेके 1 in 10,000 डिपेंडिंग ऑन द साइज ऑफ द लैंड कवरिंग। लैंड का क्राइटेरिया क्या है, कितना स्क्वायर फीट या तो फिर कितना हेक्टर्स एरिया है, उसके हिसाब से हम यहाँ पे स्केल का कुछ इंस्टॉलेशन कर पाएंगे, तो उसके ऊपर निर्भर करता है। तो ये बात हो गई लेआउट प्लान की, ठीक है फ्रेंड्स। अभी हम नेक्स्ट आगे एक बात करेंगे जनरल फीचर्स ऑफ द अर्थक्वेक एंड रेजिस्टेंस बिल्डिंग, ठीक है। ये अभी हम अर्थक्वेक रिगार्डिंग जो भी बात है स्ट्रक्चर की, वो भी हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। आज का जो भी सेशन है अभी यही तक रखते हैं। सभी फ्रेंड्स को एक रिक्वेस्ट है कि ये जो वीडियो है सेशन वो आप अच्छी तरह से देखो, और जो भी अभी कई बार ऐसा होता है कि हमारा डाउट सॉल्विंग सेशन रहता है, तो उसमें कई फ्रेंड्स ऐसे है कि वो बिना वीडियो देखे ही वहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। तो अभी जब वीडियो ही आप नहीं देखोगे तो आपको कुछ अंडरस्टैंडिंग होगी ही नहीं, ठीक है। वहाँ पे ऐसे ही आपको बैठना रहेगा, मैं क्वेश्चन पूछूंगा आपके पास कुछ आंसर नहीं होगा, मैं कुछ बोलूंगा तो आपको कुछ पता नहीं चलेगा क्या सर का क्या बोल रहे हैं, ठीक है। तो एक बार सभी को रिक्वेस्ट है कि भाई ये वीडियो जो भी है वो अच्छी तरह से आप देख के आओ, फिर अटेम्प्ट करो वो डाउट सॉल्विंग सेशन। तो ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, लगा हो तो ये चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो आज का सेशन यहीं तक रखते हैं, थैंक यू फ्रेंड्स।